Today, in the subject of the manufacturing technology, we will discuss about the unit 5 electrochemical machining. Sir, हाँ बताइए. Sir, हाँ. Sir, मेरा ना network थोड़ा weak है. मेरा ना बीच में disconnect हो जाता है. Sir, मेरी attendance लगा लो sir एक बार. कहीं disconnect हो जाए. अच्छा ठीक है, मैं आपका attendance प्रिंस सरोवर जी का लगा दिया. है ना? Sir, number 31. हाँ हाँ लगा दिया आपका लगा दिया. ठीक है sir. तो in the case of the unit 5
इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग electrochemical machining will be discussed electrochemical machining is also discussed one day and we have known about the what are the principles of the electrochemical machining what are the process parameter what are the applications what are the advantages and what are the disadvantages now in depth we will go for the electrochemical machining in the case of the electrochemical machining we will study about the metal removal rate we will study about the chemistry of the electrochemical machining hence the process of the metal removal by the electrochemical dissolution is known long back at the 1780 AD but only over the last couple decades these methods have been used to the advantage and it is put in the industry for the many applications if any person know about the electrochemical machining electrical discharge machining then the demand of that person is more in the industry because these type of the machines are now putting back in the industry mein ECM lagaye ja rahe hain EDM lagaye ja rahe hain isliye EDM aur ECM ka janna bahut zaruri hai jo usko janta hai uski job bhi jaldi lag jati hai Hence, it is also known as the contactless electrochemical forming process. इसको electrochemical forming process भी बोलते हैं, because इसमें आपको जो shape है, वो आपको form किया जाता है. यहाँ पर आपको electrochemical machining का आपको principle दिखाया गया है. Initial stage of the electrochemical machining. Here is the tool. Here is the workpiece, and here is the electrolyte. When the current is passed. Then the shape of the workpiece will be produced as the shape of the tool. This is the steady state electrochemical machining, and this is based on the Faraday's law. Faraday's law. Hence, the noteworthy feature of the electrolysis is that electrical energy is used to produce a chemical reaction. Therefore, the machining process. Based on the principle is known as the electrochemical machining hai na this process works on the principle of the faraday's law of the electrolysis ye aapko faraday's law of electrolysis pe aapko depend karta hai michael faraday discovered that if the two electrodes are placed in a bath containing a conductive liquid and the dc potential 5 to 25 volt is applied across them metal can be depleted from the anode and plated on the cathode hai na faraday ne ye aapko khoj nikala ki jo itna agar do electrode ko itna voltage potential ke beech mein ek conducting liquid mein agar rakha jata hai to metal jo hai anode se aapko cathode mein chala jata hai this principle was used in for the long time and ECM is the reverse of the electroplating ECM जो प्रोसेस है आपको इलेक्ट्रोप्लेटिंग का रिवर्स प्रोसेस है इलेक्ट्रोप्लेटिंग में क्या होता है उसमें आयंस जमा हो जाते हैं मेटल डिपॉजिट हो जाते हैं यहां पर आपको मेटल जो है रिमूव किया जाता है डिपॉजिट नहीं होता है इसीलिए ये रिवर्स ऑफ द इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस है ECM कैन बी थॉट एज ए कंट्रोल एनोडिक डिसोल्यूशन एट द एटॉमिक लेवल ऑफ द वर्कपीस दैट इज इलेक्ट्रिकली कंडक्टेड by SAP tool due to the flow of the high current at relatively low potential difference through an electrolyte which is quite of a water based natural salt solution ECM mein pura ECM principle ko ek line mein yahan par aapko describe kar diya gaya hai it is a controlled anodic dissolution process and electrically conductive SAP tool due to the flow of the high current at relatively potential difference through an electrolyte which is quite often water based natural salt solution ye usme aapko ECM process aapko use kiya jata hai in ECM electrolyte is so chosen that there is no plating on tool and shape of the tool remains unchanged ECM process mein no plating on the tool
आपको प्लेटिंग टूल पे नहीं होता है और टूल का जो शेप है आपको अनचेंज रहता है, ये आपको आपको इलेक्ट्रोप्लेटिंग से आपको डिफरेंस आपको बता रहा है। इफ द क्लोज गैप 0.1 टू 0.12 mm इज मेंटेन्ड बिटवीन द टूल एंड द वर्कपीस, द मशीन सरफेस टेक्स द रिप्लिका ऑफ द टूल सरफेस। दोनों के बीच में अगर इतना गैप रखा जाए वर्कपीस और टूल के बीच में, तो टूल का जो शेप है वही शेप आपको वर्कपीस में आपको बन जाता है। यही आपको ECM प्रोसेस है। आपको बहुत ही सिंपल, आपको इसमें आपको ECM प्रोसेस का जो प्रिंसिपल है आपको बहुत सिंपल है। वो एक वर्कपीस रहेगा, एक टूल रहेगा, इलेक्ट्रोलाइट रहेगा, और जो है दोनों को वोल्टेज से आपको लो वोल्टेज से ज्वाइन कर दिया जाएगा। धीरे धीरे जो टूल का शेप है वो आपको वर्कपीस का टूल में आपको कन्वर्ट हो जाएगा। दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ द ECM प्रोसेस। एंड नाउ कम टू द केमिस्ट्री ऑफ द प्रोसेस। What is the chemistry of the ECM process? During ECM, there will be reaction occurring at the electrodes, at the anode or workpiece and the cathode or tool along within the electrolyte. ECM process में anode जो कि workpiece होता है, cathode जो कि tool होता है, दोनों पे आपको reactions होगा, electrolyte reactions होगा। वो आपको reactions आपको यहाँ पर क्या reaction होगा वो यहाँ पर आपको दिए दिखाया गया है। Let us take an example of machining of the low carbon steel, which is primarily ferrous alloy, mainly containing iron, electrochemical machining of the steel, generally a natural salt, sodium chloride is taken, the electrolyte and water undergoes ionic dissolution. है ना? तो ये reaction आपको आपको उसमें होगा। This is the chemistry of the ECM process. NaCl आपको Na प्लस में Cl माइनस में आपको कन्वर्ट हो जाएगा, H2O H प्लस प्लस OH माइनस में आपको कन्वर्ट हो जाएगा। As the potential difference is applied between the workpiece and the tool cathode, the positive ions move toward the tool and negative ion move toward the workpiece. है ना? Potential difference apply किया जाता है between the workpiece and the tool. Hence the positive ion जो है आपको टूल के तरफ चला जाएगा और निगेटिव आयन जो है आपको वर्कपीस की तरफ चला जाएगा। है ना? पॉजिटिव आयन टूल की तरफ जाएगा और निगेटिव आयन जो है वर्कपीस की तरफ जाएगा। Thus the hydrogen ion will take the electrons from the cathode and from the hydrogen gas. इसीलिए आपको H प्लस यहां से निकला और ये H2 आपको कैथोड में आपको लिबरेट होगा। दूसरा है, आयरन एटम्स विल कम आउट ऑफ द वर्कपीस एज फॉलो। जो वर्कपीस है वहां से आपको Fe प्लस आयन आपको निकलेगा। विद इन द इलेक्ट्रोलाइट आयरन आयन्स वुड कंबाइन विद द क्लोराइड आयन्स टू फॉर्म द आयरन क्लोराइड एंड सिमिलरली सोडियम आयन्स वुड कंबाइन विद द हाइड्रोक्साइड आयन्स टू फॉर्म द सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड आपको बनेगा। दूसरा FeCl2 एंड FeOH2 ये आपको प्रिसिपिटेट होगा इन द फॉर्म ऑफ द स्लज। ये आपको स्लज के फॉर्म में आपको ये जो है आपको प्रिसिपिटेट होगा। स्लज के फॉर्म में आपको वहां पर आपको FeCl2 और FeOH2 ये आपको यहां पर आपको मिल जाएगा। है ना? तो आपको फिगर 2 ये आपको जो केमिकल रिएक्शन है वो आपको दिखा रहा है। FeCl2 FeOH2 ये आपको स्लज के रूप में आपको इलेक्ट्रोलाइट में आपको मिल जाएगा। वर्कपीस से Fe आयन आपको बाहर होगा, ये आपको बाहर होगा और यहां पर आपको जो Fe आयन बाहर होकर के ये आपको शेप यहां पर आपको बन जाएगा, FeCl2 बन जाएगा, FeOH2 बन जाएगा। है ना? तो ये शेप आपको बन जाएगा। समरी ऑफ कैथोड मुझे अटेंडेंस लगा दो। अटेंडेंस? हाँ, अभी लड़के ज्वाइन कर रहे हैं। कितना रोल नंबर है आपका, बोलिए। हेलो, हाँ बताइए कितना रोल नंबर है। हाँ सर, सर रोल नंबर 2। रोल नंबर 2 अभिषेक कुमार दुबे जी, आपका अटेंडेंस लग गया। 19 सर, 19। हाँ लगा दे रहा हूँ सबका। सर रोल नंबर 2। हाँ नहीं, सबका लगा दे रहा हूँ। ओके सर।
अभिषेक कुमार दुबे जी रोल नंबर टू। हाँ सर। 41 शेखर जी। 39 रौनक कुमार जी। अंकित शर्मा जी 06। आशीष जी 7। चंदन शाह जी 8। हिमांशु जी 17। हृदय जी 19। जितेंद्र राणा जी 23। नंदिनी जी 29। पवन सिंह नेगी जी 30। प्रिंस सरोवा जी 31। जैनेश चौहान जी 22। सर मैं अभी अभी आया हूँ। हाँ क्या नाम है आपका? आकाश पवार रोल नंबर 3। आकाश पवार जी रोल नंबर 3। हाँ आपको इंटर हो गया है। तो अभी जो अटेंडेंस है, जैनेश चौहान जी 22, प्रिंस सरोवा जी 31, पवन नेगी जी 30, नंदिनी जी 29, जितेंद्र राणा जी 23, हृदय जी 19, हिमांशु जी 17, चंदन शाह जी 8, आशीष जी 7, अंकित शर्मा जी 6, आकाश पवार जी 3, अभिषेक दुबे जी 2, रौनक कुमार जी 39 एंड शेखर कुमार जी 41 एंड राहुल कुमार जी 32, राहुल ठाकुर जी 32। ये सभी का अटेंडेंस बन गया है। सर आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही? आ रही है सर, आ रही है। आवाज तो आ ही रही होगी, हमारे यहाँ तो माइक लगा हुआ है, इसलिए आवाज तो सर, आवाज में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, माइक लगा हुआ सर। है। हाँ बताइए सर, कितने में लगा माइक? माइक का कॉस्ट पूछ रहे? हाँ सर। माइक 2500 का है, ये अमेजोन से मंगाया है ये। हाँ ठीक है, ओके। ये जो है आपको समरी ऑफ द कैथोड एंड एनोड रिएक्शन, ये आपको यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि क्या केमिस्ट्री है इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का। वर्कपीस यहाँ पर है, टूल यहाँ पर है, आपको एफ ई आयन यहाँ से निकलेगा और सी एल आयन आपको यहाँ से मिलेगा, एफ ई सी एल टू निकलेगा और एफ ई और ओ एस से आपको मिलेगा एफ ई एस टू, ये आपको स्लग के रूप में प्रिसिपिटेट हो जाएगा और प्लस हाइड्रोजन जो है गैस आपको लिबरेट हो जाएगा। तो जो आपको कैथोड और एनोड रिएक्शन का है तो उसके बारे में आपको यहाँ पर आपको बताया गया है। कैथोड में जो रिएक्शन होगा, ये रिएक्शन होगा Na प्लस प्लस ई Na, Na प्लस एच टू ओ NOH और हाइड्रोजन प्लस टू ई एच टू ओ, ये आपको कैथोड पे होगा। और एनोड पे जो रिएक्शन होगा, एनोड का मतलब वर्कपीस है, कैथोड का मतलब टूल है, आयरन Fe, यहाँ पर Fe आयरन लिबरेट होगा और 2Cl FeCl2 बनेगा और 2H FeOH बनेगा और FeCl FeOH2 बनेगा। तो ये आपको यहाँ से वर्कपीस से Fe आयरन लिबरेट होगा और ये सारे जो है स्लज बनेंगे। इट इज साउंड दैट द मेटल वर्कपीस Fe गोज इनटू द सॉल्यूशन एंड हेंस द मशीन टू प्रोड्यूस रिएक्शन प्रोडक्ट्स एज आयरन क्लोराइड एंड आयरन हाइड्रोक्साइड। ये आपको आपको रिएक्शन आपको बता दिया गया कि ये रिएक्शन आपको होगा। दूसरा जो वोल्टेज जो है, टोटल वोल्टेज पोटेंशियल ड्रॉप ईसीएम में कहां कहां पर क्या होगा, ये इस फिगर में आपको दिखाया गया है। जो वोल्टेज जो है उसमें अप्लाई किया जाता है अराउंड 2 वोल्ट to 30 वोल्ट अप्लाई किया जाता है एंड ओवरकम्स दैट द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, द एक्टिवेशन ओवर पोटेंशियल, ओमिक पोटेंशियल ड्रॉप, कंसंट्रेशन ओवर पोटेंशियल ड्रॉप, ओमिक रेसिस्टेंस पोटेंशियल ड्रॉप, ये सारे जो वोल्टेज ड्रॉप आपको दिए दिखाया गया है यहाँ पर। कैथोड पे आपको ओवर पोटेंशियल होगा, एनोड पे ओवर पोटेंशियल होगा और ये जो आपको ओमिक पोटेंशियल कंसंट्रेशन है, एक्टिवेशन ओवर पोटेंशियल है, एनोड पोटेंशियल है,
कैथोडिक पोटेंशियल है, ये आपको वोल्टेज ड्रॉप कहां पर कितना होगा ये इस फिगर में आपको दिखाया गया है। दूसरा, इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग में जो इक्विपमेंट है, इक्विपमेंट में फॉलोइंग मॉडल्स आपको यूज किया गया है, उसमें पावर सप्लाई, इलेक्ट्रोलाइट सप्लाई एंड क्लीनिंग सिस्टम, टूल एंड टूल फीडबैक सिस्टम, वर्कपीस एंड द वर्क होल्डिंग सिस्टम, ये चार उसमें जो है आपको आपको ये दिखाया गया है। और इलेक्ट्रोकेमिकल ड्रिलिंग यूनिट का फिगर आपको यहां पर आपको दिखाया गया है, ये इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का, इलेक्ट्रोकेमिकल ड्रिलिंग का आपको कंप्लीट फिगर सेटअप आपको यहां पर दिखाया गया है। टूल यहां पर है, वर्कपीस यहां पर है, ये आपको फिक्चर है, और यहां पर आपको इलेक्ट्रोलाइट है, यहां पर आपको इलेक्ट्रोलाइट है, लो वोल्टेज हाई करंट पावर सप्लाई दिया गया है, कॉन्स्टेंट फीड टू द टूल दिया गया है, प्रेशर गेज में प्रेशर मीजर किया जाता है इलेक्ट्रोलाइट का, फ्लो मीटर दिखाया गया है, फ्लो कंट्रोल, ये इलेक्ट्रोलाइट का आपको फ्लो को क्लियर किया जाता है, जो इलेक्ट्रोलाइट का फ्लो है ये पंप से आपको यहां से आपको स्लज आपको बाहर होता है, स्लज बाहर होकर के स्लज यहां पर कंटेंट हो जाता है, स्लज को आपको फिल्टर करके आपको यहां से बाहर करके आपको यहां पर दिया जाता है, ये पंप आ जाता है, ये प्रेशर रिलीफ वाल्व हो जाता है, ये फ्लो कंट्रोल वाल्व हो जाता है, ये फ्लो मीटर हो जाता है, ये आपको प्रेशर गेज हो जाता है। तो ये आपको कंप्लीट सेटअप इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का ये आपको यहां पर आपको दिखाया गया है, कंप्लीट सेटअप इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का ये फिगर आपको जानना जरूरी है, ये इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का आपको सेटअप। इलेक्ट्रोलाइट सप्लाई एंड क्लीनिंग सिस्टम, जो इसमें इलेक्ट्रोलाइट यूज किया जाता है, सप्लाई एंड क्लीनिंग सिस्टम यूज किया जाता है, उसमें एक पंप होता है, फिल्टर होता है, पाइपिंग होता है, कंट्रोल वाल्व्स होता है, हीटिंग और द कूलिंग कॉइल्स होता है, प्रेशर गेज होता है, और स्टोरेज टैंक होता है, ये सारे आपको क्लीनिंग सिस्टम आपको यहां पर आपको बताया गया है। इलेक्ट्रोलाइट्स सप्लाई पोर्ट्स में भी मेड इन द टूल वर्क और फिक्चर डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट ऑफ द मोड ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट फ्लो, ये आपको लगाया जाता है ना। तो इसमें आपको जो गैप रखा जाता है, यूजुअली जो है 1 mm का गैप मेंटेन किया जाता है दोनों का, आपको इलेक्ट्रोड का गैप का, है ना। फिल्टर मेड ऑफ द SS स्टील, मोनल और एनी अदर एंटी कोरोसिव मटेरियल उसका बनाया जाता है ना। इट शुड बी इंश्योर दैट द It should be ensured that the piping system does not introduce any foreign material like corroded particles, scale or pieces of the broken seal material. Piping system is therefore made of the stainless steel, glass fiber improved composite material, plastic line MS or similar other anti-corrosive material. इसके जो है आपको आपको बनाया जाता है। दूसरा, जो इलेक्ट्रोलाइट टैंक है उसमें 500 गैलन जो है फॉर द करंट जो है आपको यूज किया जाता है, ए सिंगल टैंक सिस्टम ये आपको यूज किया जाता है, इट रिजल्ट्स इन द हायर कॉस्ट एंड पुअर एक्यूरेसी ऑफ द इलेक्ट्रोकेमिकल मशीन सरफेस, ये यूज किया जाता है। टूल एंड टूल फिट सिस्टम, आपको एंटी कोरोजी मटेरियल फॉर टूल्स एंड द फिक्चर इज इंपॉर्टेंट बिकॉज दे आर रिक्वायर्ड फॉर द लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम ऑपरेट इन द कोरोजिव एनवायरमेंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, है ना। इजी मशीनिंग ऑफ द टूल मटेरियल इज इक्वली इंपॉर्टेंट because of the dimensional accuracy and the surface finish. Aluminium, brass, bronze, copper, carbon, stainless steel and molal are the few of the material used for the tool. Tool का जो material होगा वो आपको यहाँ पर आपको बताया गया है, और जो tool feed system है वो आपको यहाँ पर बताया गया है। For example, lack of insulation on the sides of the sinking tool causes unwanted machining of the work and result in a loss of the accuracy of the workpiece. Also, the fixture and tool should be rigid enough to avoid the vibration or the deflection under the high hydraulic forces to which them. And workpiece jo hai, workpiece and the work holding system, only electrically conductive material can be machined by this process. इस process में सिर्फ electrically conductive material ही आपको machine होगा, क्योंकि इसमें voltage apply होता है,
तो दूसरे मशीनिंग प्रोसेस जैसे यूसीएम था, यूएसएम था, एब्रेसिव जेट मशीनिंग था, उसमें आपको नॉन कंडक्टिव मटेरियल भी आपको मशीन हो जाता था। यहाँ पर आपको वो आपको मशीन आपको नहीं होगा, इसमें आपको जो सिर्फ इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग मटेरियल आपको आपको होगा। वर्क होल्डिंग डिवाइसेस आर मेड ऑफ द इलेक्ट्रिकली नॉन कंडक्टिव मटेरियल हैविंग गुड थर्मल स्टेबिलिटी एंड लो मॉइस्चर ऑब्जर्वेशन प्रॉपर्टी, है ना। ये ग्रेफाइट फाइबर्स का होगा, रेनफोर्स प्लास्टिक्स का होगा, प्लास्टिक्स का होगा एंड परसेप्टर का होगा, ये जो आपको वर्क होल्डिंग सिस्टम है। दूसरा प्रोसेस पैरामीटर क्या क्या है, व्हाट आर द प्रोसेस पैरामीटर इन द इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग, वो आपको यहाँ पर आपको सारा बताया गया है। पावर सप्लाई, इलेक्ट्रोलाइट, वर्किंग गैप, साइड ओवरकट, फिल्ड रेट, इलेक्ट्रोड मटेरियल, टॉलरेंस, रफनेस, ये आपको सारा आपको डिटेल में आपको यहाँ पर बताया दिया गया है। पावर सप्लाई में आपको डीसी पावर यूज होगा, वोल्टेज आपको 30 वोल्ट यूज होगा, करंट आपको हाई करंट 40,000 एम्पियर यूज होगा, करंट डेंसिटी आपको 500 एम्पियर पर सेंटीमीटर यूज होगा, और इसमें आपको जो इलेक्ट्रोलाइट है NaCl होगा, NaNO3 होगा, प्रोप्राइटरी मिक्सचर होगा, टेम्परेचर होगा 26 टू 50 डिग्री होगा, फ्लो रेट 16 टू LPM टू 20 LPM होगा, वेलोसिटी 1500 मीटर पर मिनट टू 3000 मीटर पर मिनट होगा, इनलेट प्रेशर 2200 किलो पास्कल होगा, आउटलेट प्रेशर 300 किलो पास्कल होगा, वर्किंग गैप आपको इतना होगा, साइड ओवरकट इतना होगा, फील्ड रेट इतना होगा, इलेक्ट्रोड मटेरियल कॉपर, ब्रास और ब्रांच का आपको इलेक्ट्रोड होगा, टॉलरेंस जो है आपको इतना मिलेगा, रफनेस 1.5 माइक्रोन मिलेगा। पूरा प्रोसेस पैरामीटर आपको क्लियर आपको यहाँ पर सारा आपको बता दिया गया है इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग का। देन व्हाट आर द डिफरेंट एप्लीकेशन, ईसीएम कैन बी यूज टू मेक द डिस्क फॉर द टर्बाइन रोटर ब्लेड्स मेड ऑफ ऑफ द HSTR, हाई स्ट्रेंथ टेंसाइल रेसिस्टेंस अलॉय के लिए आपको टर्बाइन रोटर ब्लेड आपको ईसीएम से बनेगा। ईसीएम कैन बी यूज फॉर स्लॉटिंग वेरी थिन वॉल्ड कॉलेट्स, आपको उसके लिए यूज होगा। ईसीएम कैन बी यूज फॉर कॉपोइंग ऑफ द इंटरनल एक्सटर्नल सर्फेसेस, कटिंग ऑफ द कर्वीलियर स्लॉट, मशीनिंग ऑफ द इंट्रिकेट पैटर्न, प्रोडक्शन ऑफ द लॉन्ग कर्व प्रोफाइल, मशीनिंग ऑफ द गियर्स, चेन सॉकेट, प्रोडक्शन ऑफ द इंटरएली ब्लेड नोजल और यूज इन द डीजल लोकोमोटिव, प्रोडक्शन ऑफ द सेटेलाइट रिंग्स, कनेक्टिंग रॉड्स, मशीनिंग ऑफ द लार्ज डायफ्राम, इसके लिए आपको जो है ईसीएम का जो है एप्लीकेशन आपको यूज होता है। ईसीएम कई जगह अभी जो है इंडस्ट्री में यूज हो रहा है, काफी उसका एप्लीकेशन है, इसीलिए ईसीएम की जानकारी होने के बाद आपको जॉब तुरंत मिल जाता है। ईसीएम अगर आपको चलाना आता है तो जॉब तुरंत मिल जाता है। ईसीएम प्रिंसिपल हैज द इम्प्लॉयड फॉर परफॉर्मिंग ए नंबर ऑफ द मशीनिंग ऑपरेशंस लाइक टर्निंग, ट्री प्लानिंग, ब्रॉचिंग, ग्राइंडिंग, फाइन होल ड्रिलिंग, डाई सिंकिंग, पियर्सिंग, डिबरिंग, प्लंज कटिंग एक्सेट्रा। ईसीएम कैन ऑल्सो बी यूज टू जनरेट इंटरनल प्रोफाइल ऑफ द इंटरनल कैम्स, इंटरनल कैम्स का इंटरनल प्रोफाइल भी आप ईसीएम से बना सकते हैं। ये सारे एप्लीकेशन है वो ईसीएम के हैं। ईसीएम बहुत सारे एडवांटेज देते हैं, दीज आर द एडवांटेजेज ऑफ द ईसीएम प्रोसेस। ईसीएम कैन मशीन हाईली कॉम्प्लिकेटेड एंड कर्व सर्फेस इन ए सिंगल पास, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड शेप हो, कितना भी कर्व सर्फेस हो, वो सिंगल पास में आप उसका रिप्लिका टूल में बना दीजिए, उस तरह का ईसीएम में मशीन हो जाएगा। ये आपको बिगेस्ट एडवांटेज है, दूसरा मशीनिंग ऑपरेशन में आपको नहीं मिल सकता है, ये आपको जबरदस्त एडवांटेज है। किसी भी शेष कर्व सरफेस का हो वो आपका बन जाएगा। ए सिंगल टूल कैन बी यूज्ड टू मशीन ए लार्ज नंबर ऑफ पीसेस विदाउट एनी लॉस इन द शेप एंड साइज, है ना। टूल लाइफ इज हाई, टूल लाइफ इसमें आपको हाई रहता है। मशीनबिलिटी ऑफ द वर्क मटेरियल इज इंडिपेंडेंट ऑफ द फिजिकल मैकेनिकल प्रॉपर्टी, इसमें आपको मटेरियल का क्या प्रॉपर्टी है उस पर डिपेंड नहीं करता है मशीनेबिलिटी। इसमें आपको जो है कितना भी हार्डर मटेरियल होगा, स्ट्रेंथ होगा, जो है आपको मेटल डिपॉजिट हो जाएगा। मशीन सरफेस आर स्ट्रेस एंड बर फ्री,
बहुत जबरदस्त एडवांटेज है, किसी भी तरह का उसमें आपको बर नहीं रहेगा, किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं रहेगा और गुड सरफेस फिनिश आपको वहां पर आपको मिलेगा। इट यूज लो स्क्रैप, ऑलमोस्ट ऑटोमेटिक ऑपरेशन, लो ओवरऑल मशीनिंग टाइम एंड रिड्यूस्ड इन्वेंट्री एक्सपेंसेस, देयर इज नो थर्मल डैमेज एंड बर फ्री सरफेस कैन बी प्रोड्यूस्ड। ये सारे उसके एडवांटेज हैं। डिसएडवांटेज हाई कैपिटल कॉस्ट, जितने भी नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेस हैं सभी के डिसएडवांटेज हैं हाई कैपिटल कॉस्ट ऑफ द इक्विपमेंट, इक्विपमेंट का हाई कैपिटल कॉस्ट। आप सभी नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग में ये डिसएडवांटेज आप लिख सकते हैं। डिजाइन एंड टूलिंग सिस्टम इज कॉम्प्लेक्स, टूलिंग सिस्टम जो इसका बनेगा वो आपको कॉम्प्लेक्स होगा। हाइड्रोजन लिब्रेटेड एट द टूल सरफेस मे काउज हाइड्रोजन इम्प्रूवमेंट ऑफ द सरफेस, हाइड्रोजन जिसमें आपको लिब्रेशन होता है तो आपको वर्क पीस में आपको हाइड्रोजन इम्प्रूवमेंट वो हो सकता है। स्पार्क डैमेज मे बिकम समटाइम्स प्रॉब्लमेटिक, इसमें आपको कभी कभी स्पार्क बन जाता है तो वो आपको प्रॉब्लमेटिक है। फैक्टिव प्रॉपर्टी ऑफ द मशीन सर्फेस मे रिड्यूस एज कंपेयर टू द कन्वेंशनल टेक्निक, नॉन कंडक्टिव मटेरियल कैन नॉट बी मशीन, नॉन कंडक्टिव मटेरियल जो है आपको मशीन नहीं हो सकता। ब्लाइंड होल्स कैन नॉट बी मशीन इन सॉलिड ब्लॉक इन वन स्टेज, ब्लाइंड होल जो है आपको इसमें नहीं बनेगा। कोरोजन एंड रस्ट ऑफ द ईसीएम मशीन कैन बी हजार्ड, स्पेस एंड द फ्लोर एरिया रिक्वायरमेंट आर ऑल्सो हायर देन फॉर द कन्वेंशनल मशीनिंग मेथड, सम एडिशनल प्रॉब्लम रिलेटेड टू द मशीन टूल रिक्वायरमेंट सच एज ए पावर सप्लाई, इलेक्ट्रोलाइट हैंडलिंग एंड टूल फिल्ड सर्वो सिस्टम कैन बी यूज। ये सारे जो है आपके डिसएडवांटेज हैं आपको इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग प्रोसेस का। आपको ये डिसएडवांटेज आपको फिर से आपको रिपोर्ट करा दिया गया है। दूसरा, मेटल रिमूवल रेट कैलकुलेशन, मेटल रिमूवल रेट कैसे कैलकुलेशन होगा वो आपको यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। ड्यूरिंग द ईसीएम मेटल फ्रॉम द एनोड वर्कपीस इज रिमूव्ड एटम बाय एटम बाय रिमूविंग नेगेटिव इलेक्ट्रिकल चार्जेस दैट बाइंड द सरफेस एटम्स टू देयर नेबर्स। इसमें एटम बाय एटम आपको वर्कपीस से जो है आपको मटेरियल जो है आयन जो है आपको Fe आयन हटाया जाता है। The ionized atoms are then positively charged and can be attracted away from the workpiece by an electric field. यही उसमें आपको ionized atom को हटाया जाता है। In an electrolytic cell, material removal rate is governed by the Faraday's law of the electrolysis. ये आपको Faraday's law of the electrolysis से आपको govern किया जाता है। The amount of the chemical change produced by an electric current is proportional to the quantity of the electric charges passed through the electrolyte. W is proportional to the Q. The amount of the different substances deposited or dissolved by the same quantity of electricity are proportional to their electrochemical equivalent weights. इसके आपके एक electrochemical equivalent weight के आपके proportional होता है, इसीलिए EC equal to M by V, where M is the atomic weight and V is the valency. EC होगा M is the atomic weight and V is the valency. W जो है आपको इसी electrochemical equilibrium के उसके proportional होगा। Hence the metal removal rate आपको W का formula ये होगा, metal removal rate का formula आपको ये होगा। Hence the metal removal rate will be given by 1 into F means Faraday constant, M by V, IT. ये आपको metal removal rate का आपको formula आपको यहां पर आपको बताया गया है। मेटल रिमूवल रेट का फॉर्मूला जो है ईसीएम में आपको यही होगा, यही आपको मेटल रिमूवल रेट का आपको फॉर्मूला है। फैराडे कांस्टेंट 96.500 कूलम्ब होगा, क्यू इज द चार्ज होगा, आई इज द करंट होगा एंड टी इज द डिसोल्यूशन पीरियड होगा। ये आपको मेटल रिमूवल रेट आपको बताया जा रहा है। दूसरा, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ द एलॉय, एलॉय का जब जो है उसमें आप निकालेंगे तो आपको कैसे निकलेगा वो यहां पर आपको बताया गया है। द इवोल्यूशन ऑफ द एमआरआर बिकम्स डिफिकल्ट व्हेन द एनोड इज मेड ऑफ एन एलॉय बिकॉज द वैल्यू ऑफ द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ एन एलॉय, एन एलॉय कंसिस्ट ऑफ द डिफरेंट एलिमेंट टू गिव द रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी टू फाइंड द रेट ऑफ द डिसोल्यूशन ऑफ एन एलॉय। One must consider each element separately from the combine them for the whole alloy.
one to n number of elements in alloy, M1, M2, M3 atomic weight of individual element in alloy, V1, V2, V3 valency of the valency of the respective elements, X1, X2, X3, Xn percentage of the element present in the alloy. Rho is the density of the alloy, V is the volume goes into the solution. ये उसके alloy के बारे में बता रहा है. तो आपको weight of the first element will be given by this formula. VA rho X1 divided by 100. Weight of the second element will be given by this formula. Alloy के बारे में weight of the n element will be given by this formula. ये आपको बताया गया. The charge Q1, Q2 taken by each element present in the alloy can be given by Q1 is equal to this one. W1 FV1 by M1. Q2 W2 FV2 by M2. Qn FW FV1 by M1. इसी के द्वारा आपको दिया जाता है टोटल चार्ज. Q total will be Q1 plus Q2 plus Qn. Hence the Q total will be given by this formula. यहां से Q1, Q2, Qn ये सारा ला के यहां पे रख दिया गया है और इसके फॉर्मूला से आपको निकाला जाता है. Hence volumetric material removal rate per unit charge is given by this formula. है ना, ये फॉर्मूला आपको Q total का दे दिया गया है, MRR का दे दिया गया है. ये आपको यहां पर आपको किसी भी alloy का आपको metal removal rate और Q total ये आपको यहां पर आपको निकल जाएगा. दूसरा mechanical property of the parts produced by the ECM process. What are the mechanical property? Mechanical property आपको क्या होगा ECM process में, तो ये आपको यहां पर आपको बताया गया है. Surface finish जो होगा fatigue life into 10.5 cycles, electrochemically polished 4.9, east 4.4, है ना. Type of finish irregular attack ये इतना होगा, hemispherical pits इतना होगा. ये आपको mechanical property के बारे में आपको बताया गया है. दूसरा dynamics of the ECM process क्या है, what are the dynamics of the ECM process. तो यहां फिगर में आपको दिखाया गया है, टूल आपको ऊपर रहेगा, वर्कपीस आपको पॉजिटिव रहेगा, आपको यहां बीच में इलेक्ट्रोलाइट रहेगा और DH यहां से आपको हटेगा. ये आपको बीच में ये आपको डायनेमिक्स आपको बताया गया है. द H इज द गैप बिटवीन द टूल एंड द वर्कपीस एंड कांस्टेंट वोल्टेज भी ये आपको यहां पर आपको बताया गया है. जीरो फिल्ट्रेट, फिल्ट्रेट क्या होगा. नाउ इफ DH इज चेंज इन द गैप DT area of the cross section, A is the density of the material, rho then the weight dissolved. ये आपको यहाँ पर आपको बताया गया है. What is the filtrate? On substituting the value of the I from the equation, we can rewrite DH by DT 1 by F and constant voltage DH by DT CH. ये आपको बताया गया है. C will be this one and C का value आपको ये होगा. ये आपको यहाँ पर बताया गया है. दूसरा डायनेमिक्स अंडर गिवन फिट कंडीशन. अंडर गिवन फिट कंडीशन में इफ एफ फीड एस इज गिवन टू द टूल देन इक्वेशन इज मॉडिफाइड टू डी एच बाई डी टी सी एच माइनस सी एफ माइनस एस. डी एच बाई डी टी इक्वल टू जीरो, हेंस द सी एच बाय इक्वल टू एस. ये आपको द गैप अंडर स्टेडी स्टेट कंडीशन एच ई जो है आपको यहां से मिल जाएगा. है ना, कितना गैप. अटेंडेंस, हाँ जी सर. अच्छा मैं फिर से आपका अटेंडेंस, एक लड़का इंटर किया है वो मैं दे उसको इंटर किया हूं. मैं आपको फिर से आपको मैं आपको अटेंडेंस बता देता हूं. राहुल 32, रौनक कुमार जी 39, अभिषेक दुबे जी 2, अंकित शर्मा जी 6, आशीष जी 7, चंदन शाह जी 8, हृदेश जी 19, जितेंद्र राणा जी 23, नंदिनी जी 29, पवन नेगी जी 30, प्रिंस सरोवा जी 31, राहुल जी 32, राहुल सिंह जी 34, ऋषभ नायक जी 54,
शेखर जी 41 हिमांशु पुंडीर जी 18 जैनेश चौहान जी 22 है ना, ये आपका अटेंडेंस है। जैनेश चौहान जी 22, हिमांशु पुंडीर जी 18, 41 शेखर जी, ऋषभ नायक जी 54, राहुल सिंह जी 34, राहुल जी 32, प्रिंस सरोवा जी 31, पवन नेगी जी 32, नंदिनी जी 29, जितेंद्र राणा जी 23, हृदेश जी 19, चंदन शाह जी 8, आशीष जी 7, अंकित शर्मा जी 6, अभिषेक दुबे जी 2, रौनक कुमार जी 39। ये आपको अटेंडेंस है। तो आपको फिट कंडीशन, फिट कितना दिया जाएगा, ये यहाँ पर आपको सी बाई एच, ये आपको यहाँ पर आपको निकाल दिया गया है। फिट कितना दिया जाएगा उसके बारे में आपको बता दिया गया है। दूसरा जो गैप जो है कितना दे दिया जाएगा, ये आपको यहाँ इस फॉर्मूला से आपको गैप निकाला गया है, एच बाई एच ई, एस एच बाई एस सी, ये आपको डी एच बाई डी टी गैप जो वेरी करेंगे और वो आपको बताया गया है। ये आपको प्लॉट जो है आपको ये ग्राफ में भी आपको बताया गया है। एच जीरो आपको 5 हो जाएगा, एच जीरो 4 हो जाएगा, एच जीरो 3 हो जाएगा। तो टाइम यूनिट्स इन द टर्म्स टर्म्प ऑफ द मशीनिंग इक्विलिब्रियम एंड द गैप मेंटेन कितना करेंगे, वो आपको यहाँ पर ये फॉर्मूला से आपको गैप मेंटेन का आपको यहाँ पर इसको बताया गया है, कितना गैप जो है मिल्टन कर गए। हाइड्रोडायनेमिक्स ऑफ द ईसीएम प्रोसेस, हाइड्रोडायनेमिक्स या ईसीएम प्रोसेस का वो क्या होगा, वो आपको यहाँ पर बताया गया। इट इज क्लियर दैट द मेटेरियल रिमूवल रेट इंक्रीजेज विद द करंट एंड द मशीन कैन बी ऑपरेटेड एट द हाइएस्ट फीड रेट कंडीशन। द इंक्रीज करंट विल प्रोड्यूस मोर हीट इन द जूल हीटिंग दैट माइट रीच ए बॉइलिंग कंडीशन एंड प्रिवेंट द इलेक्ट्रोलाइट रिएक्शन फर्दर। So it is necessary to allow sufficient flow of the electrolyte through the gap in the figure, a pair of the parallel electrodes. जो आपको हीट प्रोड्यूस होगा आई स्क्वायर आर, ये आपको आई स्क्वायर, ये आपको फॉर्मूला दिया गया है जो आपको हीट प्रोड्यूस होगा। CP is the average specific heat of the electrolyte and specific resistance is assumed. ये आपको यहाँ पर आपको बताया गया है। Cathode tool, anode workpiece. आपको U जो है इलेक्ट्रोलाइट फ्लो वेलोसिटी, टूल फीड एच भी, ये आपको यहां पर फ्लो थ्रू ए पेयर ऑफ द पैरेलल इलेक्ट्रोड्स, ये आपको यहां पर आपको दिखाया गया है। है ना, ये आपको यहां पे आपको दिखाया गया है। बताइए हिमांशु जी, बताइए हिमांशु जी कुछ कहना चाह रहे, कुछ कहना चाह रहे हैं हिमांशु जी, आपने हैंड राइज किया है, कुछ कहना है तो आप यहां पे क्लियर कीजिए। ये आपको इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग प्रोसेस का आपको प्रिंसिपल बताया गया है, ये आपको प्रिंसिपल है, बहुत ही आसान प्रिंसिपल है। टूल और वर्कपीस रहेगा, जिस तरह का टूल का शेप होगा उस तरह का वर्कपीस का आपको शेप हो जाएगा, है ना। ये आपको फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस पे आपको डिपेंड करता है, दिस डिपेंड्स ऑन द फैराडेज लॉ ऑफ द इलेक्ट्रोलाइसिस, है ना। डीसी वोल्टेज इसमें 5-25 वोल्ट होगा और जो गैप होगा वो 0.1-0.2 mm के बीच में होगा, ये जो गैप है। बहुत ही आसान प्रिंसिपल है केमिस्ट्री यहां पर। हाँ बताइए, बताइए कुछ कहना चाह रहे जैनेश जी, बताइए जैनेश चौहान जी, हिमांशु पुंडीर जी, ये लेक्चर नोट्स आपको दे दिए गए हैं और इसका एमसीक्यू भी आपको भेज दिया गया है ना। तो लेक्चर नोट्स आपको भेज दिए गए हैं, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है। कहीं भी आपको कोई दिक्कत होगा आप कभी भी फोन करके आप उसमें क्लियर कर सकते हैं कि क्या इसमें प्रोसेस है। ये जो ईसीएम प्रोसेस को दोबारा हमने इसमें रिपीट किया है, पहले दिन केमिस्ट्री नहीं बताई थी तो आज केमिस्ट्री आपको बता दिया गया है। मेटल रिमूवल रेट वो आपको यहां पर आपको बता दिया गया, केमिस्ट्री ऑफ द प्रोसेस वो आपको क्लियर कर दिया गया। जो रिएक्शन होगा
ये आपको केमिस्ट्री है।